हमारे एक्टिव बिल्कुल तैयार है, तो कंप्लीट करते हैं वॉशिंग करके। हमारे पास सर्विस के लिए टी वी एस जुपिटर, इसकी सर्विस के लिए करेंगे क्या, इसका इंजन चेंज करेंगे। इसकी डिग्गी खोल के उठा के ये 10 नंबर के बोल्ट, 2 आगे के और 2 साइड हो गए, ये ओपन कर लेने हैं। और इसके स्विच तार होती है, ये वाली तार हटा देनी है। ये है गाड़ी BS6, देखते हैं फ्यूल इंजेक्टर लगा हुआ है। एक एयर फिल्टर पूरा बाहर निकलता है तब जाके साफ़ होएगा। और एक इसका यहाँ होता है प्लग, ये प्लग साफ़ है यहाँ से खुल के। और यहाँ पर खोलते हैं फिल्टर, फिर दिखाते हैं। देखो दोस्तों, इसके 8 नंबर के एक ये बोल्ट होता है और एक यहाँ बोल्ट होता है, ये वाला। ये दोनों बोल्ट ओपन कर लेना है आराम से 8 की गुट्टी के साथ। और ये 5 से 7 मिनट खोल लेना है पूरा, तब जाके फिल्टर हमारा बाहर निकलेगा। और एक पीछे पाइप होती है, पाइप उतार लेनी है इसकी, ये वाली। और ये फिल्टर, और एक वाली पाइप उतार लेनी है। उसके बाद हमारा एयर फिल्टर, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है इसको खोलने में, बहुत ज़्यादा नहीं। ये आ गया हमारा फिल्टर बॉक्स बाहर। अभी तो क्लीन करेंगे खोल के अच्छे से, फिर दिखाते हैं आपको। इसके सारे बोल्ट हमने ओपन कर लिए हैं। देखो ये होते हैं फोम इसके ऊपर, और होता है फिल्टर का। अगर कितनी मिट्टी भरी पड़ी है, यहाँ से गाड़ी सांस लेता है। जब फिल्टर साफ़ नहीं हो तो गाड़ी की आवाज़ नहीं आएगी, गाड़ी दब के चलेगी। हम करते हैं इसका फिट, ये फिट, और भरते हैं इसके बॉक्स में। करना है। तो ये ऐसे स्पार्क प्लग, पहले कैप को ओपन कर लेना है। कैप ओपन करके ऐसे करें, वही छोटी गुट्टी होती है और 16 तरह का पाना होता है, उसके हाथ और बड़ी इजीली खुल जाता है आराम से। ये ऐसे स्पार्क प्लग, ऐसे गैप पूरा चेक कर लेना है और देख लेना है प्लग घिसा ना हो जाए। प्लग घिसा हो या 20,000 किलोमीटर चल जाओ तो चेंज कर देना चाहिए। जरूरी नहीं प्लग ख़राब होने का वेट करें। ये प्लग ठीक है, साफ़ होकर चल जाएगा आराम से। तो एयर फिल्टर फिट करते हैं। जैसे बोला वैसे ही लगा लेना है, हल्का उठा के इसके पाइप लगा देने हैं बड़े, कैप लगा देनी है और नीचे बड़े 8 नंबर नट लगा देनी है। ट्रैक्टर इसको कभी पेट्रोल के साथ खोल के नहीं साफ़ करना, इसके ओल्डिंग होते हैं वो खराब हो जाता है। क्लीनर आता है स्पेशल, उसके साथ ये साफ़ होता है, वही 15,000 किलोमीटर चलने के बाद। अब ये गाड़ी सिर्फ 8,000-9,000 किलोमीटर चली है, इसका अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। ये कोई दिक्कत है कुछ है तो ये साफ़ होता है। साफ का रेट होता है। करंट बिल्कुल प्रॉपर आ रहा है इसमें, बिल्कुल प्लग ठीक है। अब तो फिट कर देंगे आराम से, जैसे खोला था वैसे ही आराम से लगाना है इसको। मतलब प्लग को पहले सिर्फ हाथ के साथ चढ़ाना है, जितना चढ़ जाए उसके बाद टाइट करना है, सिर्फ हल्का सा। ज़्यादा टाइट करें प्लग टूट जाता है, चूड़ी ख़राब हो जाती है। और उससे निकाल लेंगे इंजन ऑयल। तो प्लग कैप को पूरा टाइट करके लगाना है। जो हल्की सी ढीले रहेगा कोई दिक्कत आएगी तो दिक्कत आएगी कैप में। खोल दोस्तों, ऐसा 7 नंबर का प्लग कैप, सॉरी इंजन ऑयल का नट, इजीली लूज कर लेना, आराम से होता है। और इसके अंदर एक ऑयल फिल्टर भी आएगा। इसका ऑयल फिल्टर इसे साफ कर लेना चाहिए ताकि कोई डस्ट वगैरह इसके इंजन में ना जा पाए, फिल्टर के अंदर आराम से। एक्टिवा वाला 1030 की कंपनी रिकमेंड करता है। 1030 इंजन डलता है इसमें, होंडा रेप्सोल मोटो, और इसका प्राइस है 355। जी भाई 350-340 के आसपास पड़ता है इंजन का डब्बा। जेन्युइन ऑयल है, आराम से 35 से 4,000 किलोमीटर चल जाता है आराम से। ये फिल्टर वगैरह हमारा साफ़ हो गया सारा, ऐसा फिट करते हैं। ये ऑयल निकल गया, इसका आराम से लगा लेना है। ये और इसके अंदर इंजन डालते हैं। दोस्तों ये 800 ml का डब्बा, इसके अंदर डलता है 750 ml। तो हम अपने हिसाब से डाल देते हैं इसके अंदर पूरा 700 ml, 750 ml। जिस टाइम डालते हैं तेल कितना साफ़ होता है, और जब गाड़ी चल जाती है तेल कितना काला हो जाता है। 50 ml हो गई बस।
हमारा इंजन डल गया है। उसी कैप को साफ़ करके लगाते हैं इसके ऊपर। इसका लेवल चेक कर लेना एक बार कैप लगा के आराम से, तेल वगैरह सारा चेक कर लेते हैं। उसको कभी गाड़ी सर्विस करते हैं उस पर ध्यान देना कि हमारी पाइप वगैरह कोई हटी ना हो। कई बार होता है पाइप कॉर्नर से हल्की सी कट जाती है, कुछ होता है तार कहीं पर टच हो रही है, फट रही है, कुछ है, तो सब चेक कर लेना आराम से, ताकि कस्टमर को कोई प्रॉब्लम आए गाड़ी में। तो इंजन डल गया, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी का फिट करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कंप्लीट करेगा। उस समय एक काम कर रहा है, इसकी थोड़ी ब्रेक वगैरह लूज हो गई है, ये ब्रेक टाइट करनी है इसकी, और शीशे वगैरह पे हाथ मार लेना है, नट नोट कोई खटका ना करे कुछ भी। गाड़ी में ऑयलिंग कर देनी है, उसके बाद गाड़ी को फिट करेंगे, फिर वॉशिंग करेंगे। और जैसे गाड़ी की चाबी ऑन करते हैं, चाबी ऑन करते ही ये मोटर वाइब्रेट करती है, यानी कि चालू हो जाती है। हर किसी को आवाज़ करती है जब मोटर चालू ना हो हमारी, तो हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, तो गाड़ी बंद हो जाएगी। जैसे हमारी गाड़ी में वायरिंग में यहाँ पे कहीं पे कुछ दिक्कत होगी तो भैया क्या, इसकी चेक लाइट ऑन ही रहेगी, ये बंद नहीं होएगी। जैसे हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं ये चल जानी चाहिए, ये ना जाए तो यानी कि हमारी गाड़ी में कहीं फाल्ट है वायरिंग में, कहीं पे कुछ भी, तो इसका सेंसर खराब होगा, कुछ होएगा तो साउंड करती रहेगी, और ये लाइट यहाँ पे चेक लाइट आती रहेगी। और फिट करते हैं इसके पीछे टिक्की। ठीक है दोस्तों, आपको जैसे पता है, जैसे हमने खोली थी वैसे ही नॉर्मली फिट करनी है सेम। तो गाड़ी लाइट वगैरह चेक कर लेनी है, तो इंडिकेटर चेक कर लेने हैं, और गाड़ी की बैक लाइट चेक कर लेनी है। ब्रेक मारने पे बैक लाइट खोल लेना ही बोलती है। जो फुट रहा है हमारी कंप्लीट तैयार, वॉशिंग वॉशिंग सब हो गई इसकी। अभी कस्टमर बुलाते हैं, गाड़ी देते हैं आपको।